जिंदगी में अगर कोई रिश्ता भगवान की सबसे शांत मूरत है तो वो है पिता का रिश्ता। मां की ममता दिखाई देती है, लेकिन पिता का स्नेह छुपा होता है उसकी जिम्मेदारियों में। पिता वो दीवार है जो खुद धूप सहता है ताकि घर की दीवारें ठंडी रहें। वो खुद पुराने कपड़े पहन लेता है ताकि तुम्हें नए कपड़े मिलें। वो खुद थक जाता है पर तुम्हारे सपनों को थकने नहीं देता। कभी सोचा है, पिता वो धागा है जो घर के हर रिश्ते को बांध कर रखता है, और जब वो धागा कमजोर पड़ता है तो पूरा परिवार बिखर